ये है पानी में है। अरे पानी में है। कहाँ है? अच्छा लास्ट में फिल्म बनाते बैठते हैं। ये है ना सबसे मेन तो किंग कोबरा। अच्छा किंग कोबरे के बारे में बताना देवेन जी। किंग कोबरे के बारे में तो ये आप देख लो ना, उसका 7 मिलीमीटर 20 आदमी को मार सकता है। 7 मिलीमीटर बोलो भाई साहब, इनको डर नहीं लग रहा यार इससे। गजब। बता 1 मिनट। इसको ज्यादा लगी हुई यार यहाँ सर पे। बस ठीक है, व्लॉग बना दिया। If you will not listen to me now, I will send you at home. Come on. Come on, move faster, guys. Come on. एक और दिख रहा है क्या? एक और तो उधर था, लेटे हुए हैं। ओ हाँ वही तो हो रही वीडियो प्ले। अरे यार उसकी नींद नुकसान कर दिया, उसको चला गया वो। चले जाओ बेचारा तो मेरी वीडियो में 5-6 कम से कम यूज होगा। एक टाइगर ये है, बाकी के टाइगर इधर है। घुमा लेना तो कोई दिक्कत नहीं। बना लीजिए कुछ। एक नंबर। हेलो बस खाओ देना। अच्छा लगा यार यहाँ मार्केट में क्या चल रहा है? चिड़ियाघर में क्या चल रहा है? चिड़ियाघर में तो वो शोर शराबा है, बच्चे आए घूमने बाहर से। बस चलो
भाई आवाज कैसे आ रही है एकदम? एक नंबर। और देवेन भाई आज चिड़ियाघर में कैसा लगा आपको? भाई साहब बहुत बढ़िया लगा यहाँ पर सारे स्कूल के बच्चे और प्रकृति के जानवर देखने को मिले। तो ठीक है, नेक्स्ट बार कब आना चाहोगे आप इंदौर में चिड़ियाघर? नेक्स्ट बार हम आएंगे 2023 में नए साल पे। काफी सारे जानवर आपको नए नए देखने को मिलेंगे एक बार दिखा 2023 दो भाई, में। बच्चे बैठे हुए हैं पूरे और स्टूडेंट आए हैं सारे। ये बच्चे आ गए हैं ना। इधर भी अरे भाई परी, पापा की परी नहीं, पापा का परा है। हाँ हाँ हाँ। एडिट कर देते हैं। अभी भी छोटे ही आ रहे तो बस आए बिल्कुल जरा सा। ब्यूटीफुल है यार। ये रहा अंडे इसके, ये बड़े बड़े अंडे इतना बड़ा है भाई। वीडियो एकदम नॉर्मल। अब इधर आओ कांच में। ओ छोटा डॉन। जॉन बनेगा डॉन, जॉन बनेगा डॉन भाई। अरे वो लंबा है अरे इधर आ। लंबा लंबा है। इसमें कुछ गजब। अरे अरे बहुत सारे यार। लो मेरी वीडियो तो लो थोड़ी सी यार। सबसे अच्छा ये रिफ्लेक्स वाला दिखाओ दोनों Love you.